ठंड के दिनों में बच्चे को जब भी सर्दी खांसी होता है तो बच्चे को जैसे ही लेटाते हैं बच्चा रात भर खांसता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि नेज़ल कैविटी और साइनस से थिक स्टिकी म्यूकस इकट्ठा होकर थ्रोट में पुल्ड अप हो जाता है, वहाँ वो थ्रोट को इरिटेट करता है, तो उसको निकालने के लिए बच्चा रात भर खांसता है। तो व्हाट आर द सॉल्यूशंस? नंबर 1, कीप द चाइल्ड हाइड्रेटेड रखें बच्चों को, तो थिक स्टिकी म्यूकस का फॉर्मेशन कम होता है। सेकेंड, आप उसको सिप बाय सिप ल्यूक वार्म वाटर दे सकते हो जिससे थ्रोट क्लियर हो जाएगा। थर्ड, आप उसको नेजल सलाइन के, सिंपल नॉर्मल सलाइन के स्प्रे आते हैं जिसको आप फ्रिक्वेंटली यूज़ कर सकते हो, तो थिक म्यूकस थिन में कन्वर्ट हो जाएगा। इट इज़ ईजी टू ब्रिंग अप द कफ। फोर्थ, आप उसको, अगर बच्चा आपका 1 साल से ऊपर है तो आप उसको हनी दे सकते हो आधा से 1 चम्मच बिफोर ही इज़ गोइंग टू बेड, जिससे थ्रोट इरिटेशन कम हो जाएगा। फिफ्थ, अगर आपका बच्चा अगेन 1 ईयर के अबव है तो आप उसको थोड़ा एलिवेट करके रख सकते हो, प्रॉप्ड अप करके रख सकते हो, जिससे सारा थिक स्टिकी म्यूकस है वो पेट में चले जाएगा। सिक्स्थ, अक्सर रात के अंदर, पर्टिकुलर ठंड के दिनों के अंदर एयर कोल्ड एंड ड्राई हो जाती है जिसके कारण थ्रोट इरिटेट होता है, तो घर में आप ह्यूमिडिफायर का भी यूज़ कर सकते हो।